everybody. Welcome at Abhimanyu IAS, the leader in the preparation for the UPSC and State Civil Services Examinations, which has so far produced more than 2200 selections in a time span of just 23 years since its beginning in 1999. Mera naam Dr. H.S. Sidhu hai. Main Abhimanyu IAS mein Indian Economy and International Relations teach karta hoon. And I have been mentoring the UPSC and State Civil Services aspirants for more than 15 years, and I have authored many books also for the civil services exam preparation. So before moving ahead, let me share an important piece of information with you. At Abhimanyu IAS, we are commencing fresh batches for the UPSC and State Civil Services preliminary and main examination targeting 2023 and 24. These batches will be available through offline and online mode. If you want to join these batches, you may click on the link given in the description, and we are providing the free trial classes for 7 days at Abhimanyu IAS. And moreover, if anyone among you wants to join specifically my Indian Economy module course, you may do so by clicking on the link given in the description. And this Indian Economy module course will also be available through offline and online mode, and I will also provide some free trial classes. So now at Abhimanyu IAS, we have commenced an extremely valuable, innovative and important series related with the concepts. So is series mein hum different subjects se related important concepts ko discuss karte hain. And I personally suppose that this is a very important initiative at Abhimanyu IAS, because understanding the concepts helps you building a better grip on the subject, which is very much significant for producing quality answers in the examination and attempting the preliminary questions in a right way. So aaj main jo टॉपिक डिस्कशन के लिए लेके आया हूँ वो टॉपिक इंडियन इकोनॉमी से रिलेटेड है, और जो कॉन्सेप्ट आज मैं डिस्कस करूँगा वो इकोनॉमिक बबल कॉन्सेप्ट है. आप सबने इकोनॉमिक बबल के बारे में सुन रखा होगा. पिछले दिनों में अमेरिका में जो क्रेडिट बबल बर्स्ट हुआ वो न्यूज़ में काफ़ी रहा. 1990s में .com बबल बर्स्ट हुआ वो भी न्यूज़ में रहा. एंड कुछ ऐसे इकोनॉमिक बबल्स क्रिएट होते हैं जो इकॉनमी के ऊपर एक इम्पैक्ट छोड़ जाते हैं. ओके, सो दैट इज़ व्हाई दिस कॉन्सेप्ट इन माय ओपिनियन इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट फॉर दोज स्टूडेंट्स हु आर स्टडिंग इकोनॉमिक्स और इकॉनमी. ओके, सो लेट अस स्टार्ट आवर डिस्कशन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज हैव ए लुक एट दिस इमेज. सरप्राइजिंग, the topic is economic bubble. I am showing you the image of tulip flowers. Why? What is the reason? Of course, there is some reason. So let me start the today's discussion with an important but brief story. Okay, so that story is related with the Dutch society. Okay, so it is the story of the 17th century. The 17th century remained a golden period for the Dutch people, and many of you will be knowing that the Dutch created the world's first joint stock company, invented modern stock exchange, founded the New York City, and created the very first economic bubble with tulip bulbs, means tulip flowers. Okay, so during that time, means in the 17th century, the Dutch economy and society developed in such a way as to give birth to the middle class. So Dutch society mein ek middle class janam leti hai, aur us middle class ne high status ko reflect karne wali kuch rare and precious items ko buy karna start kiya, and yahi se jo duniya ka pehla known इकोनॉमिक बबल है जो वो स्टार्ट हुआ. इस बबल को हम ट्यूलिप बबल बोलते हैं. सो अब उसका रीज़न समझ आ गया कि क्यों मैंने पहले आपको ट्यूलिप की इमेज दिखाई थी. सो पहले हम थोड़ा ट्यूलिप्स के बारे में जानेंगे. ट्यूलिप्स ऐसे फ्लावर्स हैं और ऐसे प्लांट्स हैं ट्यूलिप्स के
जो कि डच क्लाइमेट में बहुत अच्छे ग्रो करते हैं, बिकॉज़ वो क्लाइमेट इनको सूट करता है। एंड ये जो ट्यूलिप फ्लावर्स हैं, दिस बिकेम ए सिंबल ऑफ सक्सेस इन द डच सोसाइटी, एंड द वेल्दी पीपल देयर स्टार्टेड प्लांटिंग ट्यूलिप्स इन देयर गार्डन्स। एंड ट्यूलिप्स ग्रो स्लो, इनकी जो ग्रोथ है वो धीरे धीरे होती है, टेक ईयर्स टू ग्रो एंड ब्लूम एंड डाई आफ्टर दैट। दे ब्लूम इन ए फ्यू मंथ्स, मीन्स मार्च टू मे, दैट इज़ द ब्लूमिंग पीरियड ऑफ द ट्यूलिप प्लांट्स, एंड कांट बी रेलोकेटेड ड्यूरिंग दैट पीरियड। सो जब ट्यूलिप प्लांट्स की ब्लूमिंग होती है, इनके ऊपर फ्लावर आते हैं, तब इन प्लांट्स की रेलोकेशन एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर पॉसिबल नहीं होती। ओनली ड्यूरिंग द ऑफ ब्लूमिंग पीरियड द ट्यूलिप प्लांट्स कैन बी रेलोकेटेड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस। सो 10 ट्यूलिप ब्रेकिंग होती है वहाँ। ट्यूलिप ब्रेकिंग कैसे हुई कि 17th सेंचुरी में एक वायरल डिसीज़ अकर होती है डच सोसाइटी में। सो जब वहाँ वो वायरल डिजीज़ अकर होती है, सो उस डिजीज़ के ज़रिए इन फ्लावर्स की अपीरेंस थोड़ी चेंज हो जाती है, बट द पीपल ऑफ दैट सोसाइटी वर नॉट अवेयर दैट द चेंज इन द अपीरेंस ऑफ द ट्यूलिप फ्लावर्स वॉज ड्यू टू ए डिजीज़। ओके, बट इंस्टेड दे थॉट दैट दीज फ्लावर्स, द अपीरेंस ऑफ विच हैज़ बीन चेंज्ड, दीज आर द स्पेशल फ्लावर्स एंड दीज आर रेयर फ्लावर्स, एंड दैट इज़ वाई दे बिकेम रेडी टू पे वेरी हैवी प्राइसेस फॉर दोज एज ए सिंबल ऑफ स्टेटस। ओके, सो क्या हुआ, बिकॉज ट्यूलिप फ्लावर्स ये काफ़ी उन लोगों को रेयर लगने लगे, इम्पॉर्टेंट लगने लगे, बट एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट ड्यूरिंग द ब्लूमिंग सीजन आप ट्यूलिप प्लांट को रेलोकेट नहीं कर सकते। सो दैट इज़ वाई फिर क्या होने लगा, फिर वहाँ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स होने लगे ट्यूलिप्स के। ओके, लोगों ने ट्यूलिप्स प्लांट्स को परचेज करना स्टार्ट कर दिया, जिन प्लांट्स के ऊपर ये चेंज्ड अपीरेंस वाले फ्लावर्स थे। ओके, सो उन्होंने सोचा कि अब हम फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, जब ऑफ ब्लूमिंग पीरियड आएगा तो हम इनको शिफ्ट कर लेंगे कि रेलोकेट कर लेंगे अपने गार्डन्स में। ओके, सो इससे क्या हुआ बेटा कि डिमांड इंक्रीज़ हुई। ओके, डिमांड इंक्रीज़ हुई और मिडिल क्लास पीपल थे जो, उन्होंने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स ऑफ ट्यूलिप्स को फर्दर एक्सचेंज करके प्रॉफिट अर्न करना स्टार्ट कर दिया। दे स्टार्टेड मेकिंग मनी। ओके, एंड सो दे स्टार्टेड बाइंग ट्यूलिप कॉन्ट्रैक्ट्स एंड सेलिंग दोज एट हायर प्राइसेस। ओके, सो एंड ड्यू टू दैट द प्राइसेस ऑफ ट्यूलिप्स रोज वेरी हाई। आप देख सकते हो कि कैसे प्राइस में एकदम इंक्रीज हुई इंडेक्स में। ओके, वे बिकेम वेरी हाई, एक्सट्रीमली हाई, एंड देन केम ए पॉइंट वेयर देर वॉज नो बायर एंड दिस क्रिएटेड द ट्रबल। सो एकदम प्राइस में राइज हुआ, फिर एक ऐसा पॉइंट आया कि जिस पॉइंट पे जा कर के देर वॉज नो बायर ऑफ द ट्यूलिप प्लांट्स। एंड बियॉन्ड दैट, दैट इज़ वाई वेन देर वॉज नो बायर तो क्या हुआ बेटा, तो फिर यू कैन से उसकी प्राइस में फॉल आने लगा। ये क्यों हुआ, बिकॉज इन 17th सेंचुरी अराउंड 1637, सो यूरोप में प्लेग अकर हुई एंड द फ्लावर मार्केट कोलैप्स्ड ड्यू टू दैट, एंड पीपल स्टार्टेड सेलिंग देयर कॉन्ट्रैक्ट्स टू मिनिमाइज देयर लॉसेस। दिस मेड द वेरी फर्स्ट इकोनॉमिक बबल बस्ट। ओके, सो अब क्या हुआ, सो लोगों ने यू कैन से काफ़ी हैवी प्राइस पे जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स थे जो ट्यूलिप्स के, उनको बाय किया था। सो व्हेन द प्लेग अकर्ड, द फ्लावर मार्केट कोलैप्स्ड एंड द पीपल स्टार्टेड सेलिंग देयर कॉन्ट्रैक्ट्स टू मिनिमाइज द लॉसेस, एंड देन देयर वॉज ओनली सेलर्स एंड नो बायर्स, एंड दैट इज़ वाई द प्राइसेस कोलैप्स्ड एंड द वेरी फर्स्ट इकोनॉमिक बबल विच इज़ द ट्यूलिप बबल दैट बर्स्टेड इन द डच सोसाइटी इन दैट टाइम। ओके, सो ये स्टोरी थी। सो जिस स्टोरी में हमने ये किया है,
वहाँ एक मिडिल क्लास जन्म लेती है। सो वो अपने शो ऑफ के लिए कुछ प्रेशियस एंड रेयर आइटम्स में इंटरेस्ट रखती है। वो ट्यूलिप्स को परचेज करने लगते हैं, ओके, बिकॉज एक डिज़ीज़ अगर हुई जिसकी वजह से कुछ डिफरेंट किस्म के फ्लावर आए, उन लोगों ने सोचा कि दीज आर वेरी प्रेशियस एंड रेयर फ्लावर्स, स्पेशल फ्लावर्स, वो लोग उनको परचेज करने लगे, प्राइसेस बहुत बढ़ गई, एंड देन वहाँ अचानक से प्लेग अगर होती है सो मार्केट कोलैप्स हो जाती है, प्राइसेस में फॉल आ जाता है, एंड ट्यूलिप्स के बायर्स नहीं रहते, बेचने वाले होते हैं सिर्फ, एंड दैट इज़ वाई द फर्स्ट इकोनॉमिक बबल विच इज़ नोन एज द ट्यूलिप बबल दैट बर्स्टेड इन द वर्ल्ड। ओके, सो नाउ देन वट इज़ इकोनॉमिक बबल, काफ़ी सारी बात तो आपको समझ आ ही चुकी होगी कि इकोनॉमिक बबल क्या होता है इसी स्टोरी से, लेकिन फिर भी हम देखते हैं। सो एन इकोनॉमिक बबल इज़ एन इकोनॉमिक साइकिल, ये एक तरह का इकोनॉमिक साइकिल होता है जो ऐसे चलता है, आप सबको मालूम है इकोनॉमिक साइकिल। इट इज़ करेक्टराइज्ड बाय एन इकोनॉमिक एस्केलेशन फॉलोड बाय ए स्टीप फॉल। सो इकोनॉमिक बबल क्या होता है, एकदम इकोनॉमिक एस्केलेशन होती है, फिर एक स्टीप फॉल होती है। सो दिस इज ड्यू लाइक दिस, ओके, सो दिस एस्केलेशन इज बेसिकली सीन इन द प्राइस ऑफ एसेट्स। सो जो एसेट्स की प्राइसेस हैं वो एकदम बढ़ती हैं, इंक्रीज होती हैं, ओके, सो दिस इज अनएक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन इन द मार्केट विच इज टर्म्ड ए बबल। सो ये क्या होता है, मार्केट में एक अनएक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन आती है, राइट, सो एकदम से प्राइस इंक्रीज होती है, इसको हम एक बबल कहते हैं, एंड व्हेन दिस इन्फ्लेशन इज फॉलोड बाय ए क्विक डिफ्लेशन इन द मार्केट देन द कॉन्ट्रैक्शनरी सिचुएशन अकर्स विच लीड्स टू ए क्रैश और द बबल बस्ट। ओके, सो पहले फिर स्टीप इन्फ्लेशन आती है, उसके बाद क्विक डिफ्लेशन आती है और प्राइसेस में फॉल होता है, सो देन दिस बबल बर्स्ट्स। सो दिस इज व्हाट द इकोनॉमिक बबल इज। ओके, सो देन ड्यूरिंग ए बबल सिचुएशन द प्राइसेस ऑफ एसेट्स राइज सो हाई दैट इट इवन एक्सीड्स द एसेट्स इंट्रिंसिक वैल्यू। सो जब बबल सिचुएशन होती है तो एसेट्स की प्राइसेस इतनी बढ़ जाती है कि जो उनकी इंट्रिंसिक वैल्यू होती है, मीन्स जो उनकी एक्चुअल वैल्यू होती है, सो उससे भी कहीं ज़्यादा उनकी प्राइसेस में इंक्रीज आ जाता है, दो रियलिस्टिकली उनकी वैल्यू उतनी नहीं होनी चाहिए। ओके, सो जब ये चीज़ होती है तो मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई फोर्सेस हैं जो वो इसको करेक्ट नहीं कर पाती। नॉर्मली आप सब ने सुना होगा कि मार्केट में द प्राइसेस आर डिटरमिंड बाय द डिमांड एंड सप्लाई फोर्सेस, अगर कभी डिमांड इंक्रीज होती है तो प्राइस इंक्रीज हो जाती है, राइट, तो बिकॉज ऑफ द इम्बैलेंस, एंड प्राइस इंक्रीज होने से सप्लाई बढ़ जाती है और डिमांड में कमी आ जाती है और फिर से बैलेंस क्रिएट हो जाता है। लेकिन जब कोई ऐसी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन आती है, जैसे ये इकोनॉमिक बबल्स वाली सिचुएशन होती है, जैसे हमने अभी ट्यूलिप्स की एग्जांपल की थी, तो वो कुछ ऐसी सिचुएशंस डेवलप हो जाती हैं जिनको मार्केट मैकेनिज्म अपने आप करेक्ट नहीं कर पाता, जैसे कि ट्यूलिप्स की सिचुएशन में था, राइट, सो पहले डिमांड बढ़ी, डिमांड बढ़ने के बाद एकदम फॉल आया, सो वो फॉल क्यों आया, बिकॉज देर वॉज नो बायर। सो उस टाइम पे भले प्राइसेस कितनी भी स्लैश हो जाएं, कम हो जाएं, बट नोबडी वॉज रेडी टू परचेज दैट। सो ये वो सिचुएशंस होती हैं जिन सिचुएशंस को मार्केट मैकेनिज्म्स अपने आप करेक्ट नहीं कर पाते, ऐसी सिचुएशंस डेवलप हो जाती हैं। सो सम इकोनॉमिस्ट्स बिलीव दैट बबल्स आर क्रिएटेड बाय ए सर्ज इन इकोनॉमिक प्राइसेस एंड कैन बी प्रिवेंटेड। सो इकोनॉमिस्ट्स के दो डिफरेंट ओपिनियंस हैं। एक ग्रुप ऑफ इकोनॉमिस्ट्स ये मानता है कि बबल्स तब आते हैं जब इकोनॉमिक प्राइसेस में सर्ज आता है, इंक्रीज होती है, एंड इफ वी वर केयरफुल देन सच टाइप ऑफ बबल्स कैन बी अवॉइडेड। बट देर इज़ अनदर ग्रुप ऑफ इकोनॉमिस्ट्स विच बिलीव दैट बबल्स आर यूजली आइडेंटिफाइड एंड एनालाइज्ड
ओनली आफ्टर दे बर्स्ट एंड देयर इम्पैक्ट इज फेल्ट। सो ये जो दूसरा ग्रुप है इकोनॉमिस्ट्स का, ये कहता है कि बबल्स को हम यूजली तभी आइडेंटिफाई करते हैं एंड हम तभी उन बबल्स को एनालाइज कर पाते हैं जब वो बर्स्ट होते हैं और जब हम उनका इम्पैक्ट देखते हैं। सो तभी हमें समझ आती है कि दिस वॉज ए बबल। सो दिस इज द पॉइंट देयर। ओके, सो नाउ इकोनॉमिक बबल्स आर कंसिडर्ड बेनिफिशियल टू द इकॉनमी, दीज आर नॉट बेनिफिशियल टू द इकॉनमी। सॉरी, मैं वहाँ बेनिफिशियल बोल गया था। सो इकोनॉमिक बबल्स हार्म द इकॉनमी, दे डिस्टेबलाइज द इकॉनमी, ओके, दे लीड्स टू अनएम्प्लॉयमेंट, दे लीड्स टू फॉल स्लैश क्रैश, यू कैन से ऑफ द इकॉनमीज समटाइम्स। वी हैव द रिसेंट क्रेडिट बबल इन द यू एस, के जो अभी 2008-09 के बाद आया था, सॉरी 2013 के टाइम पे आया था, उसके आसपास, एंड द डॉट कॉम बबल ऑफ 1995-2001। ये जो डॉट कॉम बबल था, पहले तो यूएस का जो क्रेडिट बबल था उसमें क्या था कि वो हाउसिंग लोन देते गए, राइट। जब बैंक्स ने हाउसिंग लोन इतना डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो उसके बाद क्या था, हाउसेस की कंस्ट्रक्शन इतनी ज़्यादा हो गई कि डिमांड फॉर हाउसेस जो थी दैट वाज लैगिंग फॉर, ओके, देन व्हाट वाज द सप्लाई ऑफ द हाउसेस वाज देयर। सो दैट इज़ व्हाई, सो जिन लोगों ने हाउसिंग के लिए लोन लिए थे वो लोग डिफॉल्टर होने लगे, बैंकिंग इंडस्ट्री फेल होने लगी, सो द बबल बर्स्टेड इन दैट वे। एंड एज फार एज द डॉट कॉम बबल इज़ कंसर्न, डॉट कॉम बबल में क्या हुआ कि शेयर प्राइसेस में, राइट, सो एकदम इंक्रीज हुआ उन कंपनीज के शेयर प्राइसेस में जो कंपनीज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड थी। ओके, सो यू कैन सी फ्रॉम दिस पिक्चर, फ्रॉम दिस इमेज, दैट द प्राइसेस ऑफ द शेयर्स इंक्रीज ऑल ऑफ ए सडन हेयर। ओके, सो दिस इज द डॉट कॉम bubble, okay, which is here, and then the economic bubble. एक economic bubble में different stages होती हैं। पहली stage होती है displacement occur होती है। displacement occur कैसे होती है, investors notice a new paradigm in the market, उनको market में कुछ change आनी smell होती है, so their attention is grabbed, okay, so then came the boom period. Comes the boom period, prices start rising, more investors come and markets heat up. Prices increase होती हैं और investors आते हैं, market heats up होती है. Okay, then euphoria stage, this is the zenith, means the highest stage in the bubble. Okay, asset prices rise steeply, then the profit taking. इसमें क्या होता है कि वो लोग जो पहले enter कर गए थे, right, इस opportunity को grab करने के लिए, so those people make profits, earn money by selling their positions. Okay, so this is that point, and the others start following them. So then came the panic, comes the panic situation, the final stage when the decline occurs. So panic situation में पहले जो एकदम rise हुआ था तब उसमें decline आना start होता है, and when the decline comes, so then what happens, prices drop sharply, sharp drop in the prices and the bubble burst. So ऐसे bubble burst हो जाता है. So bubble एक economic cycle से related है, okay, due to one or the other reason, okay, so the prices of some assets rise steeply and then they start dropping in an unusual manner. Okay, steep fall we notice in them, and that is the economic bubble, and the when the prices rise then the economic bubble occurs, and when the prices fall steeply then the economic bubble bursts. This is the entire concept. So I hope this concept is clear to you. Thank you very much. All the best. So jaldi ek naye concept ke saath fir milenge. So bye till then, stay healthy, stay happy, and make the best utilization of the time available with you. Thank you once.